जय हिंद साथियों, मेरा नाम है आकाश मौर्य और आप सभी लोग का आपके अपने चैनल आल क्यूपी स्टडी पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, टाइपिंग टेस्ट को लेकर जो है बच्चों में बहुत सारा डाउट भी क्लियर नहीं हुआ है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को जो है जितने भी डाउट हैं जो जो क्वेश्चन आप लोगों ने पिछले वीडियो में पूछे हुए थे सभी का जवाब देने वाला हूँ। ठीक है, पहले तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, इंग्लिश में आप लोगों से जो है 35 वर्ड पर मिनट आप लोगों से जो है टाइपिंग कराया जाएगा है। इसके साथ साथ हिंदी में आप लोग जो है 30 वर्ड पर मिनट टाइपिंग कराया जाएगा और ये टाइपिंग आप लोगों से पूरे 10 मिनट तक कराए जाते हैं। तो इसके हिसाब से आप लोगों को 10 मिनट में जो है इंग्लिश में जो है 350 वर्ड टाइपिंग करना पड़ेगा है। बात करें हिंदी में, तो हिंदी में आप लोगों से 300 वर्ड पर मिनट जो है 300 मिनट जो है 10 मिनट में 300 वर्ड आप लोगों से टाइपिंग कराया जाएगा। ठीक है, अब ये जो है अब ये जो टाइपिंग आप लोग करेंगे, ठीक है, ये जो मैटर रहेगा ये मैटर आप लोगों को कॉपी पर लिखा रहेगा या फिर आप लोगों को स्क्रीन पर शो हो रहेगा। ठीक है, ये क्वेश्चन ये था। तो ये जो है मैटर जो रहेगा आप लोगों को स्क्रीन पर ही सॉफ्टवेयर के जरिए शो कर रहा होगा। ठीक है, जो कि लाइन वाइज दिया रहेगा आप लोगों को, और जो जैसे लिखा रहेगा आप लोगों को मैटर है, ठीक उसी प्रकार से आप लोगों को जो है कंप्यूटर में जो है लाइन वाइज लिखना होगा। ये जी डाउट आप लोगों का क्लियर हो चुका है। बैक स्पेस काम करेगा या फिर नहीं काम करेगा। ठीक है, मैंने अगली वीडियो में बताया हुआ था आप लोगों को, कई जगह काम कर रहा है कई जगह काम नहीं कर रहा है। तो मैंने कल और भी बच्चों से बात किया हुआ शाम को जो है जिन्होंने फिजिकल दिया हुआ है, तो उन्होंने बताया हमको जो है लगभग 6-7 बच्चे ऐसे थे जिन्होंने बताया हुआ कि बस स्पेस प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। ठीक है, चाहे आप लोग इस लाइन में लिखे हुए हैं, ठीक है, नेक्स्ट लाइन चेंज कर चुके हैं, तो भी आप लोग ऊपर वाले लाइन में जाकर जो है जो गलतियां रहेंगी उसको सुधार सकते हैं। ठीक है, जो भी आप लोग जहां पर भी सुधारना चाहते हैं सुधार सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग एक वर्ड लिखेंगे है फिर दूसरा वर्ड लिखने लगेंगे, तो इसमें आप लोग का जो है बैक स्पेस काम नहीं करेगा। दोनों में बैक स्पेस काम करेगा, इसमें आप लोग चाहें तो इसमें भी काम करेगा, इसमें चाहें तो इसमें काम करेगा। यदि आप लोग लाइन चेंज कर चुके हैं, नीचे आ चुके हैं, तो नीचे वाले में भी बैक स्पेस काम करेगा, इसके ऊपर वाले में भी बैक स्पेस काम करेगा। सभी जगह बैक स्पेस आप लोगों का काम कर रहा है। तो कोई भी गलतियां आप लोग कर रहे हैं तो उसको जो है हटा सकते हैं, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट बहुत ही हार्डली लिया जा रहा है। बहुत सारे बच्चे जो है एक बैच में, अगर मैं बात करूँ टाइपिंग टेस्ट के लिए, तो एक बैच में 20 बच्चे बुलाए जा रहे हैं और कई कई बैच में ऐसा हुआ कि 20 बच्चे जो है फेल हो गए हैं। तो आप लोग बहुत से ध्यान से जो है अपने टाइपिंग पे जो है ध्यान दे रहा है, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आप लोगों को हमारे चैनल पर इसी प्रकार से इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मैं फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलूंगा, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।